गले लगवा लियो आप आई राधे राधे। कीर्तन बोल जो जब बताए तो दिखाए दिए तो क्यों है प्यार से कीर्तन तो बोलो। हर दिल के द्वार मिले मोहन से घोरन घंटी जागे। हर सुन के घंटी मनमोहन की ज्यादा फोन उठाते हैं लोग। हेलो देखिएगा भक्तों, ये भगवान की असीम अनुकंपा ये भगवान की असीम अनुकंपा से वैसे कनेक्शन तो बहुत लंबा है, आप लोगों को बताते चले। ये हमारे बहनोई जी मुकेश यादव जी की तरफ से और बहन जी की तरफ से ये जो माल्या अर्पण हुआ है, वैसे तो हम इन्हें आशीर्वाद क्या दे सकते हैं? हम तो इन्हें कुछ आशीर्वाद नहीं दे सकते।